ये देखो दोस्तों, अभी मैं एक जंगल में आया था और यहाँ पे ऐसा जंगली बहर है, मतलब ये जंगली बहर है, अंदर ज़्यादा जंगल है, खाने लायक नहीं है, फिर भी मैं एक दो खा ले रहा हूँ। ये देखो, ये थोड़ा अच्छा दिख रहा है अपने को ये भी अच्छा है, और ये भी। मुझे काफ़ी ज़्यादा खांसी आ रहा है। खांसी आ रहा है मुझे। हाँ, वो अभी गरमाई का पनिया पियो। सो की वजह से ज़्यादा आ रहा है। हाँ? सोने पे आ रहा है ज़्यादा। सूजा है? जब सोई थी तब आ रहा है ज़्यादा। हाँ? सोई थी तब खांसी आवत है। दिख रही है, नहीं खरीदी मैंने। ये गाड़ी देखो कैसा है, मतलब ये इसका डिज़ाइन किस तरह से इसमें पीछे लगा रखा है। तो भाई लोग, पता नहीं क्यों मुझे खांसी आ रही है बहुत तेज़ी से, और खांसी आने की वजह से मेरा सीना दुख रहा है। बहुत तेज़ से मुझे खांसी आ रही है आज, और अभी चल रहा हूँ मैं थोड़ा, शाम के टाइम में एक्सरसाइज करता हूँ।